अबे कुत्ते, केजरीवाल तू क्या कर लेगा? और वो ममता कुलकर्णी बंगाल, वो क्या कर लेगी? वो बनर्जी, उसकी आवाज समझ में आती नहीं। हम हैं बंगाल, हम अभी जिंदा हैं। साली तेरी भाषा समझ में नहीं आती क्या? नोटबंदी, तू और वो दिल्ली वाला टिब्बी वाला दोनों सबसे बड़े भ्रष्टाचारी हो। खा गए जनता के पैसे लूट के, और तुम्हें ही सब